हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं कुमार विनय एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं जस्ट नॉलेज चैनल पर। दोस्तों, आज फाइनली वह टॉपिक भी आ गया जिसका आप लोग काफ़ी दिनों से इंतजार कर रहे थे। काफ़ी लोगों ने कमेंट करके भी कहा था कि सर भूकंप पर वीडियो बनाइए। तो आज उसी क्रम में हम लोग सबसे पहले भूकंप पढ़ेंगे, उसके बाद में अगले अध्याय में हम लोग सुनामी के बारे में जानेंगे और फिर हम लोग मूव करेंगे ज्वालामुखी पर। दोस्तों, अभी हाल ही में एक वीडियो वायरल हुआ था, आप लोगों ने हो सकता है वह वीडियो देखा हो, जिसमें यह बताया गया था कि 31 मई को पृथ्वी पर महाभूकंप आने वाला है। काफ़ी लोग इस वीडियो को देख के परेशान भी हो गए थे। कुछ लोग बौरा गए थे वीडियो को देख के कि सारी पृथ्वी नष्ट हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर में क्या कभी महाभूकंप भी आ सकता है। यह वीडियो भूकंप पर एक समग्र अध्ययन होगा, जिसमें हम लोग भूकंप की क्या क्रिया होती है, भूकंप कितने प्रकार का होता है, भूकंप के कारण क्या होते हैं, भूकंपीय तरंगें क्या होती हैं, विश्व में भूकंप जोन कहाँ है, कहाँ पर भूकंप आने की संभावना ज़्यादा है, कहाँ पर कम है। इन सब चीज़ों के बारे में बहुत ही डिटेल में अध्ययन करेंगे और यह टॉपिक न केवल आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत इम्पॉर्टेंट होगा, बल्कि आपका यह ज्ञानवर्धन भी करेगा। तो चलिए हम लोग पहले जानते हैं कि आखिर में भूकंप होता क्या है। जब हम लोगों ने अंतर्जात और बहिर्जात बलों के बारे में पढ़ा था, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो अंतर्जात बल होते हैं उनकी तीव्रता के आधार पर उनको दो भागों में बांटा गया है। एक तो होता है दीर्घकालिक संचलन के कारण और दूसरा होता है आकस्मिक संचलन। तो उस समय मैंने आपको बताया था कि आकस्मिक संचलन के कारण ही हमारी पृथ्वी पर भूकंप और ज्वालामुखी की क्रियाएं होती हैं। तो चलिए हम लोग पहले जानते हैं कि आखिर में भूकंप होता क्या है। हमारी पृथ्वी की भूपर्पटी पर होने वाला वह आकस्मिक कंपन भूकंप कहलाता है, जो हमारी पृथ्वी के अंदर मीन्स हमारे भूगर्भ के अंदर जो चट्टानें पाई जाती हैं उनके समायोजन के कारण या उनके मूवमेंट के कारण पृथ्वी पर उत्पन्न होती है। मीन्स सिंपल शब्दों में आप कह सकते हैं कि अगर पृथ्वी के आंतरिक भाग में किसी प्रकार का कोई हलचल होता है, उसके कारण जो हमें कंपन महसूस होता है अर्थ की सतह पर, उसी को हम लोग भूकंप कहते हैं। भूकंप के आने के कारण क्या है या भूकंप के प्रकार क्या हो सकते हैं। देखिए, भूकंप जो है वो मुख्यतः दो प्रकार के हो सकते हैं। एक तो हमारा होता है प्राकृतिक और दूसरा हमारा है मानव निर्मित। ठीक, तो चलिए इसको हम लोग समझते हैं कि आखिर में प्राकृतिक भूकंप में क्या क्या हो सकता है और मानव निर्मित भूकंप में क्या क्या हो सकता है और किस कारण से ये प्राकृतिक या मानव निर्मित भूकंप आता है। प्राकृतिक भूकंप में हम लोग सबसे पहले बात करते हैं ज्वालामुखी क्रिया की। ठीक, हम लोगों ने संवहन धारा सिद्धांत पढ़ा, हम लोगों ने सागर नितल प्रसरण पढ़ा, हम लोगों ने प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पढ़ा। उन सभी थ्योरियों के दौरान भी हमने आपको बताया था कि जो हमारे पृथ्वी के अंदर संवहन धाराएं चलती हैं, उनकी जो उठते स्तंभ की तरंगे होती हैं वो हमारी भूपर्पटी को ब्रेक करती हैं, मीन्स उस पर फोर्स करती हैं और उन्हीं के सक्रिय रहने के कारण वहाँ पर ज्वालामुखी क्रियाएं होती हैं। ज्वालामुखी क्रियाएं जिस समय होती हैं उस समय हमारे महासागरीय क्षेत्र में एक प्रकार का कंप्रेसिव फोर्स लगाती हैं और उसी फोर्स के कारण पे वहाँ के जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पे कंपन महसूस किए जाते हैं। बेसिकली जो ज्वालामुखी क्रिया के कारण में भूकंप हमारे पृथ्वी पर आते हैं वो उनकी जो तीव्रता होती है वो बहुत ही कम होती है। अभी आगे हम लोग और इसको डिटेल में समझेंगे। फिर बात करते हैं हम लोग प्लूटोनिक घटनाएं की। बेसिकली वही बात हो गई प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी की। उसमें जो हमने 3 तरह के प्लेटों के इंटरेक्शन के बारे में पढ़ा था, मीन्स जब प्लेटें एक दूसरे से दूर जाएं, एक दूसरे के पास आए या एक दूसरे से इस तरह से उनका इंटरेक्शन हो, तो उसमें भी मैंने आपको बताया था इस क्रिया से भी हमारी पृथ्वी पर भूकंप आते हैं। क्योंकि मैंने आपको ये भी बताया था कि जो हमारी पृथ्वी पर प्लेट पाए जाते हैं वो उनकी जो बाउंड्री होती है, उनकी जो सीमा होती है वो स्मूथ नहीं होती है, मीन्स वो रफ होती है, जिसके कारण में वो एक दूसरे में फंस जाती हैं और उसी फंसने के कारण में उनमें काफ़ी इंटेंस प्रेशर होता है, बहुत ज़्यादा दबाव बल काम करता है। कंप्रेशन बल के कारण में वहाँ पर एक वाइब्रेशन क्रिएट होता है और उसी के कारण हमारी पृथ्वी पर भूकंप की घटनाएं होती हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं तीसरे प्राकृतिक घटना की, वलन या भ्रंशन।
तो ये भी हम लोगों ने अंतर्जात बलों में पढ़ा था कि वलन क्या होता है, प्रहंसन क्या होता है। जब हम लोगों ने रचनात्मक किनारा के बारे में पढ़ा था प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी में, वहाँ पे मैंने बताया था कि जब पृथ्वी के नीचे किसी भूप्रपट्टी के नीचे एक्टिव स्तंभ उड़ते स्तंभ की तरंगे होती हैं तो ब्रेक करती हैं यहाँ पे, और उसकी जो डाइवर्जिंग होती हैं डाइवर्जिंग जो तरंगे होती हैं अपसारी तरंगे, वह दो प्लेटों को इस तरह से दूर करती हैं और यहाँ पे भ्रंश घाटी का बीच में निर्माण होता है। तो जब भ्रंश का निर्माण होता है तो उसके कारण भी वाइब्रेशन क्रिएट होते हैं, कंपन होता है और निर्माण होता है, भूकंप आने की संभावनाएं बढ़ती हैं। उसी प्रकार से वलित पर्वतों के निर्माण में या जब पृथ्वी के सतह में दो महाद्वीपीय क्रस्टों के बीच में, महाद्वीपीय भूप्रपट्टी के बीच में इस तरह से कोलिजन होता है तो उसके परिणाम स्वरूप भी एक प्लेट दूसरे के ऊपर चढ़ जाती है और इसके परिणाम स्वरूप भी यहाँ पे भूकंप आते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम टॉप क्षेत्र वाइज मीन्स पृथ्वी पर किस जगह पर इस प्रकार के भूकंप आते हैं उनका भी अध्ययन करेंगे। तो ये हमारे हो गए प्राकृतिक घटनाएं जिनके कारण में भूकंप आते हैं। अब हम बात करते हैं मानव निर्मित घटनाओं की। मानव निर्मित घटनाओं में अगर कहीं पे सड़क का निर्माण हो रहा है, जलाशय का निर्माण हो रहा है या बांधों का निर्माण हो रहा है तो इसके कारण भी भूकंप आते हैं। कैसे, चलिए समझते हैं। देखिए, जब हम लोग पृथ्वी की सतह का अध्ययन करते हैं तो हम लोग क्या पाते हैं, हम लोग देखते हैं कहीं पर पर्वत हैं, कहीं पर नदियां हैं, कहीं पे स्थल खंड हैं, कहीं पर महासागर हैं। इस तरह के अनेक भू उच्चावच हमारे पृथ्वी पर पाए जाते हैं। आप लोग ये भी जानते हैं कि पृथ्वी अपनी सतह, अपनी धुरी पर झुकी हुई है और ये लगातार रोटेशन कर रही है पश्चिम से पूर्व की तरफ। ठीक, तो इन सभी विपरीत परिस्थितियों के बावजूद मीन्स पृथ्वी की जो सतह है वो एक तरह से समतल नहीं है, मीन्स कहीं पर ऊपर है, कहीं पर नीचे है। जैसे नदियां हैं तो नदियां हैं, समुद्र हैं या पर्वत हुए, तो इन सभी के बीच में जो पृथ्वी की रोटेशन होती है उनके बीच में एक संतुलन बना हुआ है। ठीक है, पृथ्वी एक बैलेंस बनाई हुई है इन सब चीज़ों के बावजूद, मीन्स इतनी ज़्यादा विविधता होने के बाद भी पृथ्वी का एक संतुलन बना हुआ है। जब कभी भी हम लोग सड़कों का निर्माण करते हैं या जलाशयों का निर्माण करते हैं या बांधों का निर्माण करते हैं तो क्या होता है, जैसे हमारे पृथ्वी पर चाहे हम बात करें वलित पर्वतों के निर्माण की, महासागरों के निर्माण की या महाद्वीपों के निर्माण की, इन सब के बारे में मैंने आपको बताया कि ये काफ़ी लंबे लाखों समय से चलती आ रही क्रियाओं के परिणाम स्वरूप इन सभी का निर्माण हुआ है। मीन्स ऐसा नहीं हुआ है कि एक जगह आप जाके देखें, आज वहाँ पर खाली स्थान है, आप कल जाएं, 1 साल बाद जाएं, 2 साल बाद जाएं, आप वहाँ पे देखें एक पर्वत का निर्माण हो जाए। मीन्स ये सब क्रियाएं काफ़ी लंबे समय तक चली हैं और लंबे समय तक चलने के कारण ही इस प्रकार के भूवच्चावचों का निर्माण हुआ है हमारी पृथ्वी पर। और इन सभी के निर्माण के दौरान पृथ्वी ने धीरे धीरे इनके बीच में संतुलन बनाया और अपने आप को बैलेंस किया। लेकिन जब कभी भी हम लोग पृथ्वी के इस बैलेंस को, इस संतुलन को बहुत जल्दी डिस्टर्ब कर देते हैं, मीन्स अगर हम लोग कहीं पर सड़क का निर्माण कर रहे हैं या गड्ढे का निर्माण कर रहे हैं या बांधों का निर्माण कर रहे हैं या हम लोग परमाणु की टेस्टिंग कर रहे हैं, परमाणु बमों की न्यूक्लियर टेस्टिंग कर रहे हैं, या मान लीजिए हम लोग ने कहीं माइनिंग की, खदान की, तो वहाँ से क्या होता है, जो पृथ्वी की स्थिरता है या स्टेबिलिटी है उसकी, वो डिस्टर्ब हो जाती है और इसी डिस्टर्बेंस के कारण उस क्षेत्र में भी भूकंप के इस कारण वहां पर भी भूकंप आते हैं। ठीक, तो ये हमारा हुआ मानव निर्मित कारण कि किसी भी तरह से अगर हम प्रकृति के साथ में छेड़छाड़ करते हैं या हमारी जो पृथ्वी के संरचना है या उस पर जो उच्चावच पाए जाते हैं उनको डिस्टर्ब करते हैं या उनसे छेड़छाड़ करते हैं तो इसके कारण भी हमारे पृथ्वी पर भूकंप आते हैं। ठीक है, तो ये हो गया भूकंप के प्रकार या हो गया भूकंप के कारण क्या क्या हो सकते हैं। तो आप लोग अब अच्छे से समझ गए होंगे कि आखिर में भूकंप के प्रकार और कारण क्या होते हैं। एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है कि भूकंप आने के पहले हमारे वायुमंडल में किस गैस की वृद्धि हो जाती है। तो ध्यान रखिएगा, रेडान नामक एक गैस होती है, इसकी हमारे वायुमंडल में वृद्धि हो जाती है भूकंप आने के पहले, और इसी से ये संकेत मिलता है या हम लोग प्री डिटरमाइन भी कर सकते हैं कि उस क्षेत्र में भूकंप आने वाला है। बेसिकली आप लोग देखे होंगे कि ये माना जाता है कि जो हमारे पृथ्वी पर
पशु पाए जाते हैं, पशुओं को भूकंप के आने के पहले सूचना मिल जाती है। मीन्स इनके कुछ जो हमारी तरंगे उठती हैं पृथ्वी के नीचे, उनकी सूचना कुछ हद तक इन पशुओं को मिल जाती है और इनके व्यवहार में बदलाव आ जाता है, जिसके आधार पर भी ये कहा जा सकता है कि भूकंप के प्री डिटर्मिनेशन किया जा सकता है, मतलब पहले से यह बताया जा सकता है कि वहां पर भूकंप आएगा। कुछ थोड़ी सी और बात कर लेते हैं कि भूकंप के बारे में। जैसे देखिए, भूकंप की तरंगे जहां से जनरेट होती हैं उस पॉइंट को हम लोग कहते हैं भूकंप मूल। मीन्स ये अर्थ के अंदर कहीं पर होगा जहां पर ये एक्टिविटी होगी। इसमें से जितनी भी एक्टिविटी मैंने आपको बताई, जितनी भी क्रियाएं मैंने आपको बताई, ये सारी क्रियाएं जहां पर होंगी वहां पर उसे हम कहेंगे भूकंप मूल, या उसे हम लोग कहते हैं फोकस पॉइंट। और जहां पर सबसे पहले भूकंपीय तरंगों का या भूकंप का अनुभव किया जाएगा, अर्थक्वेक का अनुभव हम लोग करते हैं, उसे हम लोग कहते हैं भूकंप केंद्र। ठीक, तो ध्यान रखिएगा, भूकंप मूल पे जो हमारी तरंगे होती हैं वो जनरेट होती हैं और भूकंप केंद्र पर हम लोग सबसे पहले भूकंप का अनुभव करते हैं। दोस्तों, हम लोगों ने जब पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में पढ़ा था तो वहां पे मैंने आपको बताया था कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में पता लगाने के लिए भूकंपीय तरंगों का प्रयोग किया गया था। तो सबसे पहले जानते हैं कि आखिर भूकंपीय तरंगे क्या होती हैं। जब दो प्लेटों का कोलिजन होता है या उनके बीच में इंटरेक्शन होता है तो वहां पे इंटेंस बहुत ज्यादा दबाव के कारण और संपीड़न फोर्स के कारण, संपीड़न बल के कारण वहां से कुछ तरंगे निकलती हैं। उन्हीं तरंगों को हम लोग भूकंपीय तरंगे कहती हैं। उन्हीं तरंगों को हम लोग भूकंपीय तरंगे कहते हैं। ये तरंगे मुख्यतः 3 प्रकार की होती हैं, जिन्हें हम लोग प्राथमिक अथवा लंबात्मक तरंगे कहते हैं, या इसे हम प्राइमरी और लॉन्गिट्यूडिनल वेव्स भी कहते हैं। दूसरी हमारी होती है अनुप्रस्थ या गौड़ तरंगे, इसे हम लोग सेकेंडरी या ट्रांसवर्स वेव भी कहते हैं। और तीसरा हमारी होती है धरातलीय तरंगे, जिसे हम लोग सरफेस और लॉन्ग पीरियड वेव कहते हैं। इसको हम लोग प्राथमिक तरंगों को P से, सेकेंडरी तरंगों को S से और धरातलीय तरंगों को L से डिनोट करते हैं। अब इन तरंगों की कुछ प्रॉपर्टी भी जान लेते हैं कि आखिर में इनकी प्रॉपर्टी क्या होती हैं। प्राथमिक तरंगों की अगर हम बात करें तो ये बेसिकली ध्वनि तरंगे होती हैं। मीन्स इनकी जो प्रॉपर्टी होती है वो हमारी जो साउंड वेव होती है उनके समान होती है। ये तरंगे हमारी ठोस और द्रव दोनों में गतिशील होती हैं। उसके अलावा जो हमारी पी तरंगे या प्राथमिक तरंगे होती हैं ये सबसे ज्यादा गतिशील होती हैं इन सभी तरंगों में। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं अनुप्रस्थ तथा गौड़ तरंगों के बारे में। जो हमारी अनुप्रस्थ तथा गौड़ तरंगे होती हैं ये बेसिकली प्रकाश तरंगे होती हैं। मीन्स इनके जो गुण होते हैं वो प्रकाश तरंगों की भांति होते हैं। उसके बाद में ये ठोस में केवल गतिशील होती हैं। और मैंने आपको पहले ही बताया कि जब हम लोगों ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में पढ़ा था तो उस समय मैंने आपको बताया था कि इन्हीं पी और एस तरंगों की मदद से ही पृथ्वी की आंतरिक संरचना की व्याख्या की गई है। अगर आप लोगों ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में नहीं जाना है तो आप लोग अध्याय 5 का वीडियो विश्व भूगोल में प्लेलिस्ट में आप जाएं, विश्व भूगोल की प्लेलिस्ट में, वहां से पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में पढ़ सकते हैं। और जो तीसरी तरंग होती है वो हमारी होती है धरातलीय तरंगे। धरातलीय तरंगे जो होती हैं सबसे अधिक शक्तिशाली होती हैं, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि धरातलीय तरंगे। मीन जो हमारे पृथ्वी के सरफेस पे सबसे ऊपर पाई जाती हैं ये धरातलीय तरंगे होती हैं। ये तरंगे सबसे ज़्यादा धीमी होती हैं और सबसे ज़्यादा विनाशकारी दोनों होती हैं। मीन्स इनका प्रभाव लंबे समय में देखा जाता है और ये तरंगे कहीं पर भी किसी स्थान पर सबसे ज़्यादा देर में पहुँचती हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो हमारे पृथ्वी पर विनाश करती हैं वो यही तरंगे होती हैं, धरातलीय तरंगे। तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा, एग्जाम में हो सकता है कभी आपसे पूछा जाए धरातलीय तरंगों के बारे में। तो ये तो हो गया कि भूकंपीय तरंगों के बारे में, भूकंपीय तरंगों के बारे में हम लोगों ने जाना। अब हम लोग जानते हैं कि आखिर में भूकंप की तीव्रता का मापन कैसे करते हैं। भूकंप की तीव्रता कितनी होती है इसका मापन करने के लिए, इसका पता करने के लिए 3 प्रकार के स्केल मुख्यतः बनाए गए हैं हमारे भूवैज्ञानिकों के द्वारा। जिसमें हमारा पहला है राशि फेरल स्केल, इसमें 1 से 9 तक के पैमाने बने होते हैं। ठीक, दूसरा हमारा है मर्केली स्केल, जिसमें 1 से 12 तक पैमाने होते हैं। और जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पैमाना है या जो वर्तमान में यूज में है उसको हम लोग कहते हैं रिक्टर स्केल।
ठीक। भूकंपीय तीव्रता का जिसके द्वारा मापन किया जाता है इसे हम लोग कहते हैं सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ के द्वारा भूकंपीय तीव्रता का मापन किया जाता है। और इन तरंगों को, जो भूकंपीय तरंगों के बारे में हमने पढ़ा, इसे हम लोग सिस्मिक वेव भी कहते हैं या सिस्मिक तरंगे भी इसे हम लोग कहते हैं। ध्यान रखिएगा कि जो हमारी रिक्टर स्केल है ये सबसे ज़्यादा हमारे प्रभाव में है या इसका सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। आप लोग टीवी में भी देखते होंगे कि जब कहीं पे भूकंप आता है तो बताया जाता है कि रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 5.96 या 4.5 इस तरह से बताया जाता है कि इसकी तीव्रता इतनी नापी गई है। तो इसमें 0 से 9 तक के खाने बने होते हैं। जब कहीं पर 9 तीव्रता का भूकंप आता है तो ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है। और एक बात ध्यान रखिएगा कि जब 0 से हम लोग 1 पर मूव करते हैं, मीन्स तीव्रता अगर 0 से 1 पर मूव हुई रिक्टर स्केल पे, तो इसका मतलब ये होता है कि यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में जो भूकंप की तीव्रता है वो 10 गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। मीन्स अगर रिक्टर स्केल पर हम एक पैमाना आगे बढ़ते हैं, एक पैरामीटर आगे बढ़ते हैं, तो जो भूकंप की तीव्रता होती है उसमें 10 गुना तक की वृद्धि हो जाती है। अब चलिए हम लोग समझ लेते हैं कुछ भूकंपीय क्षेत्रों के बारे में कि आखिर में हमारे पृथ्वी पर भूकंपीय क्षेत्र कहाँ कहाँ पर है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रशांत महासागरीय तटीय पेटी की। ठीक है, यहाँ पर ये हमारा जो रीजन है प्रशांत महासागर का, ये रीजन आप लोग देख रहे होंगे, ये रीजन, ये पूरा प्रशांत महासागर तटीय पेटी का रीजन आता है। यहाँ पर आप लोगों को पता होगा वर्ल्ड का ये मैप है, तो यहाँ पर ये प्रशांत महासागर का है। यहाँ पर जापान में सबसे ज़्यादा भूकंप आते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 3 प्रकार की प्लेटों का इंटरेक्शन होता है। यहाँ पर हमारी है प्रशांत प्लेट, यहाँ पर हमारी है अरेबियन प्लेट, सॉरी फिलीपींस की प्लेट, और यहाँ पर हमारी है यूरेशियन प्लेट। इन तीनों प्लेटों में आप लोगों को पता होगा कि प्रशांत प्लेट जो हमारी है वो महासागरीय प्लेट है, फिलीपींस भी हमारी महासागरीय प्लेट है। तो क्या होता है कि ये यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट हो जाती है, यहाँ पर ये धंस जाती है, ये धीरे धीरे यहाँ पर नष्ट होती है, और इसी कारण यहाँ पर ज्वालामुखी एक्टिविटी भी देखी जाती है, और इसके साथ साथ में यहाँ पर भूकंप के आने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। तो प्रशांत महासागर का जो पूरा रीजन है इसे हम लोग प्रशांत महासागरीय तटीय पेटी भी कहते हैं, क्योंकि यह कोस्टल रीजन में ही आता है, इसीलिए इसे प्रशांत महासागरीय तटीय पेटी हम लोग कहते हैं। फिर हम लोग बात करते हैं मध्य महाद्वीपीय पेटी की। मीन्स जो हमारा ये महाद्वीपों के बीच का ये रीजन है, इसे हम लोग मध्य महाद्वीपीय पेटी कहते हैं। एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो हमारे पृथ्वी पर भूकंप आते हैं उनका जो लगभग 60 to 65% का जो क्षेत्र है वो प्रशांत महासागरीय पेटी है। ठीक है, मीन्स जो हमारे पृथ्वी पर भूकंप आते हैं उसमें लगभग 60 to 65% जो भूकंप आते हैं वो हमारे प्रशांत महासागरीय तटीय पेटी में ही आते हैं। फिर हम लोग बात करते हैं मध्य महाद्वीपीय पेटी की। तो जो हमारा ये दूसरा रीजन है ये बेसिकली इस रीजन की हम बात कर रहे हैं। ये रीजन जो आप लोग ये रीजन पूरा देख रहे हैं, इस रीजन की हम बात करें तो इसे हम लोग कहते हैं मध्य महाद्वीपीय पेटी। यहाँ पर हम बात करें अगर भूमध्य सागर की, तो भूमध्य सागर के पास में बहुत ही छोटी छोटी प्लेटें पाई जाती हैं, और इन्हीं प्लेटों का आपस में इंटरेक्शन होता है, जिसके कारण में इस रीजन में भी ज्वालामुखी की एक्टिविटी भी देखी जाती है, और यहाँ पर भी भूकंप आते हैं। तो ये जो आप लोग रेड जोन देख रहे होंगे ये बहुत ज़्यादा भूकंप आने वाले जोन है, और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भूकंप आने की संभावना रहती है। लेकिन इसके आसपास के जो रीजन है आप लोग येलो कलर में देख रहे होंगे, येलो कलर में मैंने इसको मार्क किया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर भूकंप का मूल रहता है। मीन्स यहाँ पर मुख्य रूप से बहुत ही तेज भूकंप आते हैं, और इसके जो आसपास के रीजन होते हैं येलो कलर में आप देख रहे हैं, यहाँ पर बहुत ही कम तीव्रता के भूकंप मेजर किए जाते हैं। फिर हम लोग बात करते हैं मध्य अटलांटिक पेटी। मीन्स ये हमारा हुआ, आप लोगों को मैंने जब सागर नितल प्रसरण के बारे में बताया था तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जब ज्वालामुखी क्रिया के कारण में यहाँ पे जब मैग्मा बाहर आके धीरे धीरे जम जाता है तो यहाँ पे एक संरचना का निर्माण हुआ है जिसे हम लोग कहते हैं मध्य महासागरीय कटक। कुछ इस तरह से इसकी संरचना है। तो यहाँ पर जब हमारी मैग्मा बाहर आती है, ज्वालामुखी एक्टिविटी होती है, तो यहाँ पर भी भूकंप आते हैं। लेकिन ये भूकंप यहाँ पर बेसाल्टिक लावा होता है। बेसाल्टिक आप लोग चट्टानों के बारे में मैंने आपको बताया था। तो बेसाल्टिक चट्टानें बहुत ही स्मूथली, बहुत ही धीरे धीरे बाहर आती हैं, जिसके कारण में यहाँ पर भूकंप तो आते हैं लेकिन उनकी जो तीव्रता होती है वो बहुत ही ज़्यादा कम होती है। ठीक है, हमारा जो भूकंप
हमारे भारत के अगर भूकंप जोन की बात करें तो ये मध्य महाद्वीपीय पेटी के अंतर्गत ही आता है। यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे, यहाँ पर मुख्यतः वलयित पर्वतों की या पृथ्वी जो अपनी संतुलन की स्थापना करने का प्रयास करती है, उस स्थिति में यहाँ पर भी भूकंप आते हैं। जैसा कि अभी हाल ही में आपने सुना होगा कि नेपाल में भूकंप आया था। नेपाल में भूकंप आया था। हिमालय की जब उत्पत्ति के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था पिछले अध्याय में, तो मैंने आपको बताया था कि जब हिमालय, हमारी जो इंडियन प्लेट है, ये जाके टकराई थी यूरेशियन प्लेट से, तो उसी के कारण निर्माण हुआ था हिमालय का। तो मैंने आपको ये भी बताया कि वलयित पर्वतों के कारण भी भूकंप आते हैं। मीन्स यहाँ पर अगर कभी कोई एक्टिव प्लेट रहती है तो उसके कारण इस रीजन में भी भूकंप आते हैं। तो नेपाल में भी हाल ही में जो भूकंप आया था, काफी लोग इसमें मारे गए थे। तो यहाँ पर जो हमारी हिमालय पर्वत श्रेणी का निर्माण हुआ है, जो हमारे दो प्लेटों का यहाँ पर इंटरेक्शन हुआ है, भारतीय प्लेट का और यूरेशियन प्लेट का, उसी के कारण, एक्टिव होने के कारण यहाँ पर इस तरह के भूकंप आए थे। तो भूकंप के बारे में लगभग सारी चीजें हम लोगों ने कवर कर ली हैं। कुछ चीजें इसकी जो बची हुई हैं उसके बारे में हम लोग अगले अध्याय सुनामी में बात करेंगे। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो के बारे में अपनी राय जरूर दीजिए, और आप लोगों ने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी के उज्जवल भविष्य के शुभकामनाओं के साथ आप सभी को एक बार फिर से मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।